ओ भैया फ्रिज का है आलू बाहर बड़ी गर्मी है तनी हमऊ के अंदर ले लो। अंदर जगह नहीं है सामान ठूसा पड़ा है। अरे देख ला भैया कहीं एडजस्ट कईला। अरे कहाँ से एडजस्ट के ले जौन सामान किचन में रखे के चाहे वो फ्रिज में भरा पड़ा है। नमकीन बिस्कुट सूजी मैदा बेसन पापड़ सब तो फ्रिज में भरा पड़ा है। अरे भैया ये कुल सामान किचन में रखे से चींटी लग जाते है यही मारे फ्रिज में रख दिया जात है। अच्छा तो ये मेहंदी का कौन दवा इनो बेकिंग पाउडर खाने वाला सोडा एमे कौन सा चींटी लग जाते जौन एक फ्रिज में धई दिया जात है। भैया ये कुल बाहर पड़े पड़े खराब हो जाते यही मारे फ्रिज में धई दिया जात है। तुम ज्यादा वकील मत बनो। अभी फ्रिज में कल की दाल परसों की सब्जी नरसों का चावल सब भरा पड़ा है और ये फ्रिज में पड़े पड़े तब तक ही सड़ेगा जब तक कि आज का दूध रखने की जगह ना कम पड़ जाए। हाँ ये तो गलत बात है भैया। गलत बात है ना तो अब बताओ हम तुम्हें कहाँ एडजस्ट करें। खोपड़ी पे बैठा ले। खोपड़ी पे ही बैठा लो भैया। अरे खोपड़िया पे भी तो जगह खाली नहीं है। छोटा डब्बा बड़ा डब्बा दवा की पुड़िया क्रीम तेल साबुन कंघी सब तो रखा हुआ है। समझ में नहीं आ रहा है कि हम फ्रिज है अलमारी है या गधा है।